Hello, assalamu alaikum and assalamu alaikum Pakistan. This is me Huma and welcome to my channel Health and Beauty. So my dear YouTube family, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह के फजल करम से मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही के बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि मेरी आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट आपको मिल सके। मैं अपने चैनल पर बच्चों के हवाले से और बड़ों की खूबसूरती और बच्चों की खूबसूरती और हेल्थ और ब्यूटी टिप्स जो है वो मैं देती रहती हूँ। तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। सो माय डियर यूट्यूब फैमिली, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है कफ। आज मैं एक कफ सिरप लेके आई हूँ। जैसे कि मैंने पिछली वीडियोस में भी खांसी के हवाले से बहुत सारी मेडिसिन जो है उसको मैंने रिव्यू दिया है, लेकिन आज जो मैं हिल्टर फार्मा कंपनी की जो कोफर्ब सिरप प्लस जो है इसको मैं आज इसका रिव्यू करूँगी। ये पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला और सबसे नंबर 1 कफ सिरप है, जिसके इस्तेमाल से आपके बच्चों की खांसी और आपकी खांसी का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। जी हाँ, पाकिस्तान का नंबर 1 कफ सिरप हिल्टर फार्मा कंपनी के नाम से मशहूर है। ठीक है जी, और आप इसे किसी भी मेडिकल स्टोर से इजीली अवेलेबल है और आप इसे इजीली परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, अब इसके इस्तेमाल के बारे में बात करते हैं कि इनको जो इस सिरप का कौन से जो है बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़े अफराद भी क्या इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और कितनी तादाद में ये इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा जी व्यूअर्स, ये देखिए मैंने इसके डिब्बे को थोड़ा एक्सचेंज किया है ताकि मैं जो है ना आपको इसका ठीक तरीके से दिखा सकूं। इसका इस्तेमाल जो है 5 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए भी लिखा हुआ है, 5 साल से 12 साल तक के लिए और 12 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए भी ये लिखा हुआ है। ठीक है जी, आप ये देख सकते हैं 5 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए दिन में 3 मरतबा और 5 साल से 12 साल तक के बच्चों के लिए भी दिन में 3 मरतबा और 12 से ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए भी दिन में 3 मरतबा, यानी कि ये इसकी तादाद लिखी हुई है। 1.5 चम्मच है, आपने 5 मिलीलीटर लेना है। 5 मिलीलीटर यानी कि 1 चम्मच, आधा चम्मच, 2 चम्मच बड़ों के लिए, बच्चों के लिए। और इसके साथ साथ जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं उनके लिए भी कफ सिरप यानी कि कोफर्ब सिरप प्लस का एक ड्रॉपर आते हैं। ठीक है, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं तो उनके लिए ड्रॉप्स आते हैं, आप वो भी ख़रीद सकते हैं। और इस सिरप की सबसे अहम और सबसे ख़ास बात यह है कि बच्चों के सीने पे जो रेशा जम जाता है और वो काफ़ी प्रॉब्लम जो है ना उसे रहती है, बच्चों के सीने से खड़ खड़ की आवाज़ें आती रहती हैं और वो पूरी रात डिस्टर्ब होते हैं, तो ये आपके जो सीने पे जो बलगम जमा होती है उसको वो पतला करके आपके मुंह से, आपके नाक से वो खारिज कर देता है, यानी कि आपकी बलगम को खारिज करने में बड़ा ही अहम किरदार अदा करता है। और इसकी अगर टेस्ट की बात की जाए तो टेस्ट भी इसका काफ़ी अच्छा है, इजीली बच्चे इसको पी सकते हैं। और अगर अब हम इसकी प्राइस की बात करें तो ये देखिए जी, इसकी प्राइस भी यहाँ पर लिखी हुई है 255 इसकी प्राइस है। बहुत ही कम प्राइस में आप पाकिस्तान के किसी भी मेडिकल स्टोर से इसे परचेज़ कर सकते हैं। हिल्टर फार्मा कंपनी है जी ये, और हिल्टर फार्मा कंपनी जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान की कुछ बड़ी कंपनियों में एक कंपनी हिल्टर फार्मा कंपनी है, और इसकी दवाइयाँ जितनी भी होती हैं, जितनी मेडिसिन होती हैं, सब की सब बहुत ही अच्छी क्वालिटीज़ की होती हैं। तो अगर आपके बच्चों को या आपको खांसी का प्रॉब्लम है और बलगम का प्रॉब्लम है तो आप अभी जाइए और अभी किसी भी मेडिकल स्टोर से कफ सिरप जो है ना आप ये ख़रीद सकते हैं और इससे अपनी खांसी को जो है ना ठीक कर सकते हैं। अच्छा जी, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और उसके अलावा मेरी तमाम वीडियोस को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझसे कोई गलती हो गई हो तो उसके लिए मैं माज़रत चाहता हूँ। इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी किसी नई मेडिसिन के साथ, किसी नई ब्यूटी प्रोडक्ट के साथ, कोई न्यू होम रेमेडी लेके आऊँगी और कोई हेल्दी टिप लेके आऊँगी। तो इंशाल्लाह आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में ज़रूर मिलेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।